हे व्हाट्सअप गाइस, तो मैं हूं साकिब और आप देख रहे हैं सीक्रेट टेक यूट्यूब चैनल। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा राउंड टू है जो कॉमेडी चैनल है उनके साउंड इफेक्ट किस तरह से डाउनलोड करें। तो आपने राउंड टू हेल का एक आधी वीडियो तो देखा ही होगा कि वो कितने मस्त साउंड इफेक्ट यूज़ करते हैं। तो अगर आप भी चाहते हो कि आप भी इस तरह के साउंड इफेक्ट यूज़ करके आपके वीडियोस को और भी अच्छा बनाएं, तो इसके लिए आपको इस वीडियो को देखते रहना होगा पूरा। तो मैं आपको इसमें सारी चीज़ें बता दूंगा कि किस तरह से इनके साउंड इफेक्ट डाउनलोड करें। और अगर आप इन साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करेंगे तो कॉपीराइट बिल्कुल नहीं आने वाला, और आप इससे कॉपीराइट की टेंशन लेना बिल्कुल छोड़ दोगे कि कॉपीराइट आएगा या नहीं। तो इसके लिए आप वीडियो को देखते रहे पूरा। और अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, और चैनल पर नया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। तो चलिए मोबाइल स्क्रीन पर चलते हैं और देख लेते हैं किस तरह से कि मैं आ गया हूँ मोबाइल स्क्रीन पर। आप जिस वीडियो को देख रहे हैं उसके टाइटल को क्लिक करना है, और डिस्क्रिप्शन में आपको ऑल साउंड इफेक्ट लिंक नीले कलर की दिख जाएंगे। उस पर क्लिक करते ही आप क्रोम पर पहुंच जाओगे, और क्रोम पर ये थोड़ी सी लोडिंग लेंगे और आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो इस तरह का इंटरफेस को आपको पूरा लोड होने देना है। फिर यहाँ पे आपको आई एम नॉट अ रोबोट पर क्लिक करना है, उस बॉक्स के ऊपर, और उस पर क्लिक करने के बाद ये लोड करने के बाद आपके सामने कुछ ऑप्शंस आएंगे। तो जैसे कि मेरे सामने ये ऑप्शंस आ गए, तो यहाँ पर कार्स लिखा है, तो मुझे इधर जितने भी कार्स आएंगी उस पर क्लिक करना है। तो जैसे कि मैं कार्स पर क्लिक कर रहा हूँ, यहाँ पर आपके ट्रैफिक सिग्नल, बस वगैरह कुछ भी आ सकता है। तो आपको जो आएगा उस पर क्लिक करने के बाद इन सारे पर क्लिक कर देना है जितने भी आ रहे हैं। और सारे पर क्लिक हो जाने के बाद आपको नीचे एक वेरीफाई का ऑप्शन दिख जाएगा। जैसे कि मैं आपको हैंड से बता देता हूँ कि इधर वेरीफाई का ऑप्शन है, उस पर क्लिक कर देना है। और इस वेरीफाई के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। वेरीफाई पर ग्रीन टिक आने के बाद ही आप कंटिन्यू पर क्लिक कर सकते हो, और यहाँ पर आपको 10 सेकेंड वेट करना है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे काउंटडाउन चालू है, तो ये आपको 10 सेकेंड वेट कराएंगा। तो चलिए हम वेट कर लेते हैं। और 10 सेकंड पूरे होने के बाद आपको यहाँ पर नीचे एक गेट लिंक का ऑप्शन आ जाएगा। उस पर क्लिक करते ही आपको ये 3 ऑप्शन पूछेंगे, तो आप किसी भी जगह से इस वीडियो इन्हें डाउनलोड कर सकते हो। तो मैं आपको रिकमेंडेड करूँगा क्रोम से ही करना। क्रोम पर जाने के बाद आपको इस तरह के 3 आ जाएंगे, तो इनमें से एक एक को करके डाउनलोड करना है। तो मैं एक को बता देता हूँ कैसे करना है। तो आप जैसे किसी एक पर क्लिक करोगे, तो जैसे 3 में से एक पर क्लिक करना है, तो अभी तो लाइक कर दीजिए यार, बहुत अच्छा वीडियो बन रहा है, तो लाइक तो ज़रूर कर दीजिए। तो यहाँ पर आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा। तो इस डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपका डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो फिर लाइक करना तो बनता है, और चैनल पे नया हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। और जो भी आपको अच्छा लगा इस वीडियो में वो कमेंट में आप बता सकते हो। और हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, टेक केयर।